हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं ब्रजपाल सिंह। आपको मिलाने जा रहे हैं श्री पुन्नू बाबा जी से। बाबा जी, हाँ ये कौन सी चीज़ है? ये देसी करौंदा है भैया। इससे क्या होता है? इससे इसकी जड़ खाने से सर्दी, खांसी, जी जुकाम, जी श्वास जी। इसको आराम मिलता है। इसके छिलका जो होते हैं जड़ के जड़ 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 के छिलका से काम उपयोग लेना पड़ता है। जी और ये जो है इसी की जड़ है। ये छिलका को छील करके जी ये छिलका जी जो ये निकलता है ना, जी ये छिलका को निकाल के जरा सा इतना सा 1 चम्मच चाय की, जी जितनी चाय की पत्ती डालने वाले होती जी जी उतना पीस करके जी और इसको जो है घोर करके पीसोगे जब ना, जी जी तो पानी से पीस करके पिला देना है, बस जी। इतना होना। हाँ और सर्दी, खांसी, जी जुकाम हाँ और श्वास, जी इसमें फिक्स रामबाण है। जी जी देहात में जो है तो यही दवाई उपयोग करते थे पहले। आजकल आयुर्वेदिक दवाई इसको कहते हैं। जी जी जड़ी बूटी, देहाती, जंगली जी जी। करौंदा है ये। कितने प्रकार के होते हैं ये करो? 2 प्रकार का करौंदा होता है। एक जी ये देसी जंगली करौंदा है, जी और जो एक और होता है अचार बनता है, जी जी। वो जो है तो बड़ा वो अलग चीज़ फार्म है। करौंदा है। जी जी। ये जंगली करौंदा है। जंगली करौंदा है ना? इसकी केवल जड़ से ही उपयोग करना पड़ता है। जी जी। इसको आप अच्छी तरह से पहचान लो। इसको तोड़ते हैं। हाँ, इसमें फल लगते हैं, जो छोटे फल लगते हैं, तोड़ के देखो, फल से परिचित मिल जाएगा। इसका छोटा फल आता है। जी ये देखो, ये देखो, ये छोटा फल आता है, जी जी। इसमें इसको फल अच्छी लगे तरह हुए से हैं। पहचान लो। ये लगा है फल एक, ये हाँ, और एक ये लगा है। जो वो करौंदा होता है बड़ा वाला, अचार वाला, वो जी बड़ा फल लगता है, इतना जी। बड़ा फल लगता है। तो उस वो अलग है, उसकी ये जड़ अलग चीज़ है। कम काम जी करती है। जी जी। इसकी जड़ जो होती है इसी तरीके से निकलती है जैसे जी ये है। हाँ खोद के रखे कोई लोग बाग आते हैं, ले जाते हैं, हाँ तो पीस के उपयोग करते हैं। जी और फायदेमंद चीज़ है। जी जी इस वजह से इसको यहाँ लगा रखे हैं कि काटे जी। नहीं है, कि हाँ हाँ वक्त पे काम आए। जी जी जी। इसका फल ये है ना? हाँ, ये छोटे छोटे लेकिन फल खाना इसकी जड़ है। जड़ जी का छिलका, जी जी। ये जड़ का छिलका अच्छा पीस करके पानी से, जी जी और हल्का सा गर्म कर लो तो ठीक है, नहीं तो वैसे भी अर्जेंट पे अगर नहीं गर्म कर पा जी रहे जी तो पीस करके चम्मच से पिला दो। जी। श्वास को आराम, सर्दी को आराम, खांसी को आराम। हाँ कैसो भी खांसी सर्दी आती है और श्वास बढ़ती है, जी। तत्काल रामबाण है ये। इतनी जानकारी मेरे को इसकी लियो है। और इसको पहचान लो। ये जंगलों में भी ज़्यादा करके मिलता है। हेलो दोस्तों, और इसको आप पहचान लो अच्छी तरह से। देसी करौंदा के नाम से बोलते हैं। जी जी जी। अच्छा लगा हो तो लाइक करें। थैंक यू।